मेरे दोस्त, मदद करना है तो ऐसे लोगों की मदद कीजिए मेरे दोस्त। आप लोग इस वीडियो में देख सकते हैं। अगर यही वीडियो किसी लड़की के नाचने वाली वीडियो होती तो आप लोग लाइक कमेंट शेयर भरपूर करते हैं मेरे दोस्त। इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास।